अंगुली चट के भी खा सकते हो आप। और प्याज और नींबू और नमक है, काला नमक है। तो चलिए हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग और न्यू वीडियो। दास भाई फ्रूट ब्लॉग तरफ से आप सबको स्वागत है। वीडियो को पूरा देखना और लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। तो आज हम बनाने जा रहे हैं विलेज स्टाइल में चिकन करी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं विलेज स्टाइल में चिकन करी। तो वीडियो को पूरा देखना और थोड़ा सा सपोर्ट करना और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो को लास्ट तक देखना और कमेंट करके बताना आप वीडियो कहाँ से देख रहे हो। तो ज़रूर कमेंट करना और थोड़ा सा सपोर्ट करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या बनाएंगे? विलेज स्टाइल में चिकन करी। चलिए कढ़ाई गर्म हो रहा है, इसमें डाल देते हैं तेल। सरसों का तेल डालेंगे हम। 50 ग्राम सरसों का तेल मैंने डाल दिया हूँ। ये आप देख सकते हो, ये है सरसों का तेल डाला हूँ 50 ग्राम। ये हमने डाल दिया सरसों का तेल, 50 ग्राम तेल डाला हूँ। तो सामग्री आप दिखाता हूँ आपको मैं क्या क्या। दूध तेज पत्ता लिया हूँ, ये दूध तेज पत्ता, और ये 2 छोटी इलायची है और लौंग है और काली मिर्ची है। तो ये हम अभी तेल गर्म हो जाएगा ना तब हम डालेंगे। उसके साथ ये प्याज मैंने 3 छोटे छोटे प्याज लिया था और 2 टमाटर है, छोटा टमाटर है 2। इसके बाद जो सामग्री हम डालेंगे वो देखिए, धनिया पाउडर, हल्दी, नमक डालना अपने स्वाद के हिसाब से, गरम मसाला है और काश्मीर मिर्ची है और हरी मिर्ची मैंने डाला हूँ। तो जो है अदरक लहसुन का पेस्ट है, इसमें 3 हरी मिर्ची डाला हूँ। लहसुन है 15 से 20 कलियां लहसुन है और अदरक छोटा सा टुकड़ा है, मतलब 20 या 25 ग्राम अदरक का। तो ये हमारा पेस्ट है। तो तेल ये गर्म हो रहा है, आप देख सकते हो तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो हम क्या डालने वाले अभी, अब डालेंगे हम तेज पत्ता। ये 2 तेज पत्ता डाल दिए, लौंग इलायची जो रखे थे ये हम डाल दिए और थोड़ा सा जीरा डाल दिए। थोड़ा सा होने के बाद हम डालेंगे प्याज। ये 2 से 3 हम प्याज बना काट के रखे थे, तो ये हम प्याज डाल दिए। प्याज ब्राउन होने तक आप कढ़ाई में इसको फ्राई करिए। हेलो दोस्त, ये देखिए मेरा प्याज जो है ना, प्याज मैंने डाला था ये ब्राउन हो चुका है। तो हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट जो हमने बना के रखे थे, ये अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इसमें हम डाल ही देते अदरक लहसुन का पेस्ट। डालने के बाद इस पर थोड़ा सा कच्चे लगा दो और बढ़िया सा मिक्स कर दो। इसको मिक्स करके फिर इसमें हम डालेंगे टमाटर जो काट के रखा था। 2 टमाटर काट के रखा था। तो ये है टमाटर, 2 छोटे छोटे टमाटर लिया हूँ क्योंकि आधा किलो चिकन बना रहे हैं गांव के स्टाइल में, विलेज स्टाइल में। तो ये हम इसके साथ डाल के मिक्स कर देते हैं। और जब तक टमाटर होगा ना तो थोड़ा सा नमक उसमें ऐड करेंगे, हल्का सा नमक आप डाल सकते हो उस पर। तो इसको डाल कर हम मिक्स कर देते हैं। टमाटर अच्छे से इसमें मिल जाना चाहिए, जैसे ये अभी साबुत है, ये थोड़ा मेल्ट होना चाहिए टमाटर। बीच बीच में कच्चे लगाते रहेगा, नहीं तो मसाला लग जाएगा। तो आप देख सकते हो मेरा मसाला तैयार हो चुका है, जो अदरक लहसुन का पेस्ट है। तो हम अभी डालने वाले, क्या डालने वाले, तो ये सारे सामग्री था ये सबको हम डालेंगे इसके अंदर। सबसे पहले डालेंगे हल्दी। ये हल्दी है 1 चम्मच डाला था। ये 1.5 चम्मच है लाल मिर्च, इसको हम डाल देते हैं, जो काश्मीरी मिर्ची था। ये गरम मसाला था, ये हम डाल देते हैं। ये 2 चम्मच धनिया पाउडर था, इसको हम डाल देते हैं। और नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से, नमक डालेंगे। ये 1 चम्मच डाला हूँ नमक और थोड़ा सा डाल देते हैं। तो इन सबको थोड़ा सा पानी डालेंगे, जो मसाला का पानी रखा था ना ये इसके उसमें डाल देते, डाल के इन सबको करते हैं मिक्स। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है और खुशबू भी बहुत अच्छा आ रहा है। अब इसको पकने देना, बढ़िया सा पकने देना, कम से कम 5 मिनट तक ना अच्छे से पकने दो। और ऐसे बीच बीच में कच्ची लगाते रहना। आप देख सकते हो, ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आ रहा है और मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है। और कलर आप देखो, खुशबू तो बहुत अच्छा आ रहा है, कलर भी बहुत अच्छा। तो मसाला हो चुका है। तो हम डालने वाले अभी क्या है, चिकन। चिकन ये है चिकन, आधा किलो चिकन, शायद आपको कम लग रहा होगा, ये आधा किलो चिकन है। तो हम इसमें डाल देते, जो धो के रखा था बढ़िया से, तो इसमें डाल देते। डालने के बाद इसमें इसको अच्छे से इसको मिक्स करना है, बड़ी प्यार से मिक्स करना है, क्योंकि चिकन है ना। इसको ऐसे ही तेज आंच में कम से कम 5 मिनट तक ऐसे पकने देना। उसके बाद हम ढक देंगे। आप देख सकते हो 5 मिनट हो चुका है, तेज आंच में पकते पकते
तो इसको हम ढाँकेंगे अभी थोड़ी देर, बीच बीच में भी कच्ची लगाते रहना और आँच थोड़ा सा धीमी कर देना, थोड़ा सा धीमी आँच कर देते, गैस थोड़ा कम कर देते और ढक्कन लगा देते हैं। तो बीच बीच में ऐसे कच्ची लगाते रहना। तो वीडियो को पूरा देखना। तो चलिए 5 मिनट हो चुका है, ढक्कन निकाल के देख रहे हैं क्या हालत है ढक्कन का। जो मसाला है बहुत अच्छे से इसमें देखिए, कलर भी बहुत अच्छा है और ये लगना नहीं चाहिए। तो थोड़ा कच्ची लगा देते हैं, बीच बीच में ऐसे कच्ची लगाते रहना। तो वीडियो को आप पूरा देखना और लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। दास भाई फ्रूट ब्लॉग तरफ को ना आप फैला देना, बिल्कुल शेयर कर देना और यार दोस्तों भी दिखना चाहिए। तो थोड़ा सा सपोर्ट करना। और चलिए हमारा चिकन होने के बाद हम आपको टेस्ट करके बताएंगे, तब तक आप वीडियो में बने रहिए। हेलो दोस्तों, आप ये देख सकते हो मेरा चिकन तैयार हो चुका है। आप ये देख सकते हो, ये देखो ग्रेवी आप देख सकते हो, कितना सुंदर सा ग्रेवी हो रहा है ये। और मेरा ये चिकन तैयार हो चुका है। तो चलिए हम गैस चूल्हा और बंद करते और टेस्ट करके आपको बताते। वीडियो को पूरा देखना और लाइक करना और शेयर करना, सब्सक्राइब करना। तो आप देख सकते हो ये मेरा चिकन तैयार हो चुका है। ये आप ग्रेवी भी देख सकते हो, थोड़ा सा गर्म है। ये लेग पीस मैंने इसको काट दिया था। तो ये मेरा रोटी है और प्याज और नींबू और नमक है, काला नमक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते, वीडियो को पूरा देखना। अब चिकन देखो, आह क्या सॉफ्ट, ये देखिए इतना अच्छे से पक चुका है और आराम से छोड़ता है। और तो इसका जो ग्रेवी है ना, वाह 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 वाह, ये देखो क्या सुंदर सा ग्रेवी दिख रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें जो मैंने फ्लेवर, आहा क्या मस्त लग रहा है। टमाटर का जो फ्लेवर है ना, थोड़ा थोड़ा खटापन आ रहा है और थोड़ा जो मैंने हरी मिर्ची डाला था उसका भी खुशबू। नमक भी बराबर है, मिर्ची भी बराबर है, कोई उसमें गरम मसाला भरा है, सारे टेस्ट आ रहे हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है। तो आप ज़रूर ट्राई करके एक बार ज़रूर देखना, बहुत अच्छा लगेगा। आप कभी होटल में भी नहीं जा सकते हो ऐसे चिकन खाने के लिए, और होटल में ऐसे ही चिकन खाओ ना, कम से कम 300 से 400 रुपया लेगा। तो आप ये देख सकते हो मैं अभी यहाँ चिकन खा रहा हूँ, नीचे बैठ के मैं चिकन खा रहा हूँ। ये आप देख सकते हो, ये रोटी है और ये चिकन है। तो ये प्याज वगैरह है। तो ये मैं हर टाइम में नीचे बैठ के खाना खाता हूँ, आपको पता होगा। तो आप वीडियो को पूरा देखना और लाइक करना और शेयर करना। तो इसका इलायची आ गया मुंह में। आप ग्रेवी देख रहे हो, इतना गाढ़ा ग्रेवी है। तो खाने में तो बहुत टेस्ट है। अंगुली चट के भी खा सकते हो, तो बहुत टेस्ट लग रहा है। मिर्ची भी ठीक है। चलो हम थोड़ा रोटी के साथ खा लेते हैं। प्याज ले लेते हैं, प्याज भी कहेगा क्यों नहीं खा रहा। बहुत अच्छा, टेस्ट भी बहुत अच्छा है। इसमें जो मसाला का फ्लेवर है ना, क्या कमाल का आ रहा है। तो गरम मसाला और अदरक लहसुन जो पेस्ट और टमाटर, ये सारे जो मिक्स, इसका जो आहा तेज पत्ता का खुशबू, तो हर चीज़ का इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ रहा है। तो ज़रूर आप ट्राई करके देखना। तो वीडियो पूरा देखना और लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना कहाँ से आप वीडियो देख रहे हो, और भाई को थोड़ा सा सपोर्ट करना। ये जो आप घर देख रहे हो ना, ये मेरा नहीं है, मैं जहाँ काम करता हूँ उन लोगों ने मेरे को दे रखा है। तो मेरे को थोड़ा सा सपोर्ट करना। तो थैंक यू सो मच वीडियो को पूरा देखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने। चलिए रात बहुत हो रहा है, तो हम खाना खा लेते। तो अगले वीडियो में हम मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच।